हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको एक वायरलेस माउस और कीबोर्ड के बारे में बताऊंगा। मेरा वायरलेस कीबोर्ड और माउस ख़राब हो गया था, तो मैंने ये नया ऑर्डर किया जो HP का 330 वायरलेस माउस एंड कीबोर्ड है। ये मैंने अभी 2 दिन पहले ही ऑर्डर किया था। इसमें एक ये पूरा कीबोर्ड मिलता है, प्लस ये एक वायरलेस माउस मिलता है और 2 बैटरी भी होती है। अगर आप इनका प्राइस देखोगे तो 2199 का है। मेरे को ये 900 रुपये में पड़ गया है, तो जो कि अच्छा है। HP का 900 में मेरे को ये दोनों मिल गया। अब मैं स्टोर पे गया था एक माउस लेने के लिए अपने लिए, सो मेरे को ये अकेला माउस 750 का दे रहा था। सो दिस वाज अ गुड डील फॉर मी, तो मैंने इसको ऑर्डर कर लिया। और आप देख सकते हैं, तो ये इसका बॉक्स है। इसमें कुछ फीचर्स भी अवेलेबल हैं, अगर आप देखोगे तो 12 शॉर्टकट्स अवेलेबल है, वायरलेस कनेक्शन है।